कौन सी बीमारी में कौन सा टैबलेट लें? दर्द और सूजन, पेन स्वेलिंग, कॉम्बीफ्लैम या फ्लेक्सिन, बुखार, फीवर, डोलो 650 या पैरासीटामोल, मांसपेशियों का दर्द, मसल पेन, फ्लेक्सिन या मायोस्पैस, डॉक्टर की सलाह से, सिर दर्द, हेडेक, पैरासीटामोल या कॉम्बीफ्लैम, दांत दर्द, टूथ पेन, कॉम्बीफ्लैम प्लस, जरूरत पड़े तो एंटीबायोटिक डॉक्टर से, सामान्य इन्फेक्शन, एंटीबायोटिक जैसे आमोक्सिसिलिन, सिर्फ डॉक्टर की सलाह से दवा ले। जरूरी बात, खुद से एंटीबायोटिक कभी मत लें। ज्यादा दवा लेना नुकसान कर सकता है। अगर 2 से 3 दिन में आराम नहीं मिले तो डॉक्टर को दिखाएं।